मैं आपके लिए आज एक स्पीकर अनबॉक्स करने वाला हूँ जो बोट का है और वो काफ़ी अच्छा है। मैंने 2 मंथ यूज किया है और वो काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो आज मैं आपको दिखाता हूँ। आप तो इसे इंट्रो में देख ही लिया होगा, लेकिन आज मैं आपको दिखाता हूँ। ये बॉक्स रहा, मैंने इसे पहले से अनबॉक्स कर चुका है, लेकिन आज मैं आपको एक अच्छा बॉक्स अच्छा है, बॉक्स का क्वालिटी अच्छा है, लेकिन मैं सबसे पहले आपको स्पीकर देखने को मिलता है। तो ये रहा स्पीकर एंड फिर इसमें एक मैनुअल कार्ड है इसमें, ठीक है। और फिर ऑक्स केबल है। अगर आप ब्लूटूथ से स्पीकर को बजाना चाहते हो तो ऑक्स केबल से बजा सकते हैं। एंड फिर आपको एक USB केबल मिल जाता है आपको चार्ज करने के लिए, ठीक है। और फिर इस बॉक्स में देख सकते हैं 10 वाट स्टेरियो स्पीकर है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और फिर वो वाटर रेजिस्टेंट भी है, ये आप पे देख सकते हैं। और फिर राइट डिज़ाइन है, मतलब अगर आप इसे पटक भी देते हो या कहीं फेंक भी देते हो या गिर भी जाता है गलती से तो आपका ये टूटेगा नहीं, तो ये बहुत अच्छी बात है, ठीक है। फिर इसका क्वालिटी बहुत अच्छा है, देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं ये पावर बटन, ये ब्लूटूथ बटन है जो आप किसी फ़ोन में कनेक्ट कर सकते हो। और ये कॉल रिसीव करने के लिए, या जब भी आपका सॉन्ग बज रहा हो तो आप प्ले पॉज कर सकते हैं। और ये वॉल्यूम डाउन बटन है और ये वॉल्यूम अप बटन है। ये स्टील है जो बहुत ही अच्छा है, आप इसे गिरा भी कहीं भी दे दोगे तो कुछ भी नहीं होगा। और इस साइड आपको देखने को मिल जाता है, इधर आप देख सकते हो। इसको ओपन करके इधर देख सकते हो आप USB 2.0 पोर्ट है। और ये ऑक्स केबल, इसमें आप ऑक्स से सॉन्ग सुन सकते हो। और मैं अभी इसे आपको ऑन करके दिखाता हूँ। यहाँ पे जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पावर ऑन बटन है, तो आप इसे ऑन करें तो यहाँ थोड़ा सा 2 सेकंड के लिए प्रेस करना पड़ता है। तो मैं ये देखिए प्रेस कर रहा हूँ। Power on. You've plugged into Nirvana. और ये ऑन हो You're गया now connected to Boatstone 700. और ये कनेक्ट हो गया मेरे फ़ोन में। आप यहाँ देख सकते हैं, मैं दिखा सकता हूँ आपको, 1 मिनट। You're now connected to Boatstone 700. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कनेक्ट हो चुका है। तो फिर अब मैं इसे जैसे भी कोई भी सॉन्ग प्ले करता हूँ तो ये इसका आवाज़ काफ़ी अच्छा है। और फिर यहाँ पे बताया गया कि 7-8 घंटा चल जाता है एक बार चार्ज होने पे, लेकिन नहीं, ये कम से कम अगर फुल वॉइस में आप सुन रहे हो तो कम से कम 2-3 घंटा चल जाता है। हाँ, तो अगर आप स्पीकर को बाय करना चाहते हो तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, तो आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। तो मैं इसे पहले प्ले कर लेता हूँ, 1 मिनट। और यहाँ से वॉइस बढ़ सकता है।
का मैंने आपको सुना के दिखा दिया। ये काफ़ी अच्छा स्पीकर है, आप इसे बाय भी कर सकते हैं। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से बाय कर सकते हैं। इसका प्राइस है 2499, जिसे आप बाय कर सकते हैं। तो ठीक है, बाय बाय। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना एंड लाइक कर देना। ये पहला वीडियो है तो मैं थोड़ा, ये मेरा पहला वीडियो है यूट्यूब पे, तो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।